बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हेवंस किचन बाय जन्नत उसामा। आज जो मैं रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करी हूँ वो है हरा मसाला चिकन। चिकन हरा मसाला बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये मेरे पास 1 किलो मुर्गी है, साथ में मेरे पास आधा पैकेट क्रीम है यानी 100 ml, एक प्याली 1 कप दही, एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी घटी पुदीना जिसके से पत्ते अलग करके मैंने उसको धो लिया है, 5 हरी मिर्चें जिसमें मोटी और बारीक दोनों शामिल है, चंद अदद काजू 8 से 10, साबुत गरम मसाला जिसमें 2 तेजपात, आधी चाय की चम्मच जीरा और 4 इलायची और 6-8 दाने काली मिर्च के हैं, आधा घटी धनिया, साथ में 1 चाय का चम्मच या अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट नमक है, क्वार्टर टीस्पून लाल मिर्च है और ग्रीन फूड कलर अगर आप चाहें तो हम यूज़ कर सकते हैं और इट्स अप टू यू। अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। उसका प्रोसीजर, सबसे पहले हम एक ब्लेंडर जग में पुदीना, हरी मिर्चें, धनिया और दही, अब मैंने ये तमाम चीज़ें एक ब्लेंडर जग में डाल दी हैं। साथ ही मैं इसमें शामिल करने जा रही हूँ काजू और इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। अब आप देख सकते हैं कि ये कम्प्लीटली ब्लेंड हो चुका है। तो अब हम चलते हैं अपने कुकिंग के प्रोसेस की तरफ। अब मैंने एक पैन में हाफ अ कप ऑयल ले लिया है, उसको अच्छे तरीके से गर्म कर लिया है और उसमें मैं शामिल करने जा रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही मैं ऑयल में ही शामिल करी हूँ नमक और लाल मिर्च का पाउडर। जैसे ही अदरक लहसुन और ये मसाले भुन जाएंगे मैं इसमें शामिल करी हूँ साबुत गरम मसाला, जिसमें शामिल है जीरा, छोटी इलायची, 2 तेज़पात और 6 से 8 अदद दाने काली मिर्च के। और अब मैं शामिल करी हूँ चिकन और इसको अच्छे तरीके से तेज़ आंच पे भूनेंगे। अब मुझे 5-7 मिनट हो गए हैं इसको भूनते हुए। आप देख सकते हैं कि चिकन का कलर अच्छे तरीके से तब्दील हो चुका है और अब मैं शामिल करने जा रही हूँ ये वाला मिक्सचर, लेकिन इससे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर, बहुत थोड़ा सा, ताकि फेक कलर का इफेक्ट नहीं आए। और अब मैं इसको कवर कर रही हूँ। अब मुझे 15 से 20 मिनट हो चुके हैं इसको कुक करते हुए। आप देख सकते हैं कि चिकन अच्छे तरीके से कुक हो चुकी है। मसाला बिल्कुल ड्राई नहीं है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल मसाला ना हो हांडी में। अब इस स्टेज पे मैं ऐड करी हूँ क्रीम। आप चाहें तो इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, इवन गार्लिक ब्रेड के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। अब आप देख सकते हैं कि हमारी रेसिपी कम्प्लीटली रेडी है। आई होप यू लाइक माई वीडियो। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।